ठीक है, नया रिम डल रहा है टायर में, और पुराना रिम बैंड हो चुका था, नया रिम डल रहा है। ये इसकी नोजल डल रही है, और नोजल देख लो किस तरीके से चल रही है। ये ऑयल लगाया जा रहा है इस पर, ताकि ये ठीक से बैठ जाए रिम इस पर। अब इसमें टायर डलने के बाद में इसमें बैलेंसिंग होगी, बैलेंसिंग होने के बाद में टायर सेट हो जाएगा गाड़ी में।